अच्छा ये बताओ फ्रेंच फ्राइज किसको पसंद है? तो बाय द वे आज हम बना रहे हैं पोटैटो फ्रेंच फ्राइज। ठीक है, तो मैंने क्या किया, पोटैटो को फ्राइज के शेप का कट कर लिया और उसमें जो है मैंने एक अंडा डाल दिया, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, ब्लैक पेपर मतलब कि काली मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला डाल के इसको जो है अच्छे से मिक्स कर दिया ना। और इसमें जो है मैदा डाल दिया, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा डालना है और अच्छे से कोट कर देना है फ्राइज के ऊपर। ठीक है, और बिल्कुल हॉट वाटर में, वाटर कह रही हूँ यार, ऑयल में, हॉट ऑयल में इसे हमें एक एक करके फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक। और ये देखो यार कितनी गजब लग रही है ना, बिल्कुल मस्त, बिल्कुल खुश होगी मैं इसे देखने के बाद यार। बिल्कुल चटपटी सी हमारी फ्राइज तैयार हुई है। तो एक बार ट्राई करना यार और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना।